और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड, बेस्ट के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स विजी कूलर एलईडी टेलीविजन

भाजप आमदार कुमार अयलानी यांनी वाहतूक कोंडीतून मोटारसाय वरून जाऊन प्रत्यक्ष पाहणी केली आहे गुलशन नगर येथील रस्त्याच्या केल्यानंतर के आमदार अहिलानी यांनी मोटारसायकल वरून स्वतः उड्डाण पुलावर जाऊन रस्त्याची पाहणी केली आहे यावेळी वाहतूक शाखेचे पोलीस निरीक्षक मनीष राजे उपस्थित होते त्यांनी पुलावरील वाहतूक कोंडी आणि खड्ड्यांमुळे निर्माण होणाऱ्या अडचणींबाबत आमदारांना माहिती दिली खड्ड्यांमुळे कल्याणकडे जाणारी वाहतूक मंदावते आहे आणि त्यामुळे सेंच्युरॉन कंपनी जवळ मोठ्या प्रमाणात वाहतूक कोंडी निर्माण होती निदर्शनास त्यानंतर त्यांनी राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणाच्या संबंधित अधिकाऱ्यांशी तात्काळ मोबाईलवरून संपर्क साधून खड्डे तात्काळ भरून काढण्याच्या सूचना दिल्या नागरिकांच्या तक्रारी गांभीर्याने घेऊन केलेली ही तत्पर कारवाई नागरिकांमध्ये समाधानाचं वातावरण निर्माण करणारी ठरली आहे क्या है आज ये मैंने एक रोड का भूमि पूजन किया गुलशन नगर से लेके शायद शहद स्टेशन के, के पास में जो रोड है उसका सीमठ कांकरीकरण का भूमि पूजन हुआ वहाँ से मैं फ्री होके वो भूमि पूजन करके जो रोज मेरे पास शहद ब्रिज की कंप्लेंट्स आ रही थी कि शहद ब्रिज की कंडीशन बहुत खराब है आज उस कंडी उस उसको तो देखते हुए मैं बाइक दौरा बाइक पे बैठ के मैंने पूरी शहद ब्रिज का दौरा किया देखा कि काफी सारी जगह पे खडे हैं वहां पे मैंने देखा ट्रैफिक इंचार्ज भी बैठे खड़ा था और उसके अलावा ट्रैफिक के कांस्टेबल आज उनसे भी मैंने मुलाकात की वहीं पे और मैंने देखा कि वो जो अभी नया पी आया है वो दिल से वहां पे खड़ा रह के पब्लिक की सेवाएं कर रहा था ट्रैफिक के ऊपर ध्यान दे रहा था उनसे भी मैंने पूछा लेकिन कल भी उसको मरम्मत करने के लिए वहाँ पे खड़ी डाली गई थी तो वहाँ पे मैं रोड का खड्डा खड्डा देखते मैंने नाग मैडम से भी बात की है फिर जो हाईवे डिपार्टमेंट की इंचार्ज है उस एरिया की नाग मैडम उसने भी मुझे आश्वासन दिया जैसे ही मानसून रुक गया और धूप निकली तो उसको पूरे रोड को डांड़ीकरण करके एक अच्छा सा उसको रोड को बनाएंगे उसके अलावा वहां से मैं बीच का दौरा करके एक नंबर शिव मंदिर शिव मंदिर से लेकर एक नंबर बस स्टाफ दो नंबर और गोल मैदान उसका भी रोडों का दौरा किया काफी जगह पे ऐसी रोडों की समस्या है या मैं पूरे उल्लासनगर का भी जैसा अगर रोड का कहूँ आज सत्तर पचहत्तर टके रोड सही है लेकिन आज के डेट में पच्चीस तीस टका रोड जो है जहाँ पे खड्डे है या डैमेज है कुछ अंडरग्राउंड ड्रेनेज की वजह से कुछ केबलिंग की के वजह से आज सीसीटीवी की भी वायरिंग की वजह से आदमी खोद रहे हैं तो उसको देखते हुए मैं कमिश्नर मैडम से मंडे को मिलके उसको मैं पूरा रिकॉर्ड दूंगा कि ऐसे ऐसी रोड की कंडीशन है और मैं आज ही उनको लिख के करेस्पॉन्डिंग करके कि जो भी मैंने आज रोड का दौरा किया है उसके पीछे मैं पूरा ध्यान दूंगा मैं चाहता हूँ कि उल्लासनगर में जितने भी डांबरीकरण के रस्ते हैं उसको कैंसिल करके सभी सारे रस्ते सीमट कांक्रीकरण के और, बनने चाहिए क्योंकि सीमेंट कांक्रीकरण की लाइफ जो है पच्चीस से तीस साल है एक साल डेढ़ साल में नहीं चलता है तो उसको पैसा भी फालतू में जा रहा है और हर साल खड्डे भी पड़ते हैं मैं आगे से ध्यान कोशिश करूंगा कि सीमेंट कांक्रीकरण के रास्ते बने धन्यवाद निखिल चवान स्वांद मीडिया उल्लासनगर ताजा घड़ा स्वाण न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा